पुलिस डिपार्टमेंट को देवेंद्र फडणवीस साहब एक नाथ शिंदे साहब की तरफ से क्या आदेश आया था उनके उम्मीदवारों के ताल्लुक से ये सिर्फ मेरी कॉन्स्टिट्यूंसी के बारे में बात कर रहा हूं ए, एक एक उदाहरण है तो नासिर सिद्दीकी साहब से, से पूछिएगा कि अचानक पौने छ बजे बूथ के ऊपर दो-दो सौ लोग कहां से पलट के आ रहे हैं कौन लेकर आ रहा है बताइए आपका एक एग्जाम्पल मोती वाला जो कटकर गेट के ऊपर एक बूथ है वहाँ पर छे बज के को छाँच मिनट या चार मिनट बाकी थे कुछ मुस्लिम महिलाएं भी वहाँ खड़ी थी लेकिन उनको पीआई साहब ने रोक दिया बाहर और ये सारे लोगों को अंदर लिया हमारे लड़कों ने बहुत उनसे बहस की तो कहने लगे कि नहीं नहीं, नहीं आप लोग छः बजे के बाद आए वो छः बजे के अंदर आए मैं अंदर गया तो मैं कम से कम दस मिनट गेट के ऊपर रोके मतलब मेरा राइट है क्योंकि मैं कैंडिडेट हूँ और मुझे जाकर देखना है कि क्या चल रहा है अंदर अंदर गया तो इधर से सौ लेडीज इधर से सौ जेंट्स एक साथ एकदम दो या तीन मिनट पहले या छह बजे के अंदर तो दाखिल जब मैंने देखा वो ऑफिसर जो दिन भर एक एक लेडीज को ऐसा देख रहा सोच रहा लिख रहा और इतना टाइम पास कर रहा था तो अचानक उसके अंदर इतनी भूर्ति आ गई थी कि ऐसा ले रहा देख रहा ऐसा कट कर रहा आगे भेज रहा था तो मतलब उसने ऐसा टारगेट लिया था कि मैं दस मिनट में दो वोट करवा दूंगा कई जगह मैंने ऐसा देखा कि उन्हें सिर्फ पीएलओ की चिट्ठी लेकर आया और इन्हें ऐसा ताक में था कि भाई पी तो की चिट्ठी पर उसको वोट करवा दू तो मैंने उसको रोका वहां पर मतलब बाप की जागीर नहीं है हर जो वोट जो है आपको यहाँ आईडी प्रूफ जब तक प्रूफ नहीं होता जब तक आप आगे भेजते सर तो, तो मेरे तरफ देखने लगा मैंने वहां बहुत बहस किया उस तो मैं कैंडिडेट हूँ तुम लोग हराने के लिए है क्या फ्री एंड फेयर इलेक्शन करवाने के लिए उतने में दो पुलिस वाले पी साहब आए उन्होंने कहा कि सी सी कैमरे के अंदर से तो कलेक्टर साहब देख रहे हैं एसीपी साहब देख रहे डीसीपी साहब देख रहे हैं और आपको रूम से बाहर जाने के लिए कहा उम्मीदवार हूँ जो बोगस वोट आए आप उसको बाहर नहीं कर रहे आप मेरे को कर रहे हैं तो कल पुलिस का रवैया दिन भर जो था हमारे कार्यकर्ताओं के खिलाफ लिटरली एसीपी साहब ने लाता मार के हमारे टेबल्स को गिराए कुर्सियां फेंकी एक तरफ दूसरी पार्टी का एक टेबल लगा हुआ था जहां तीन से चार कुर्सियां लगी थी वहां पर उन्होंने खामोशी से गया उन्होंने मेरे को देखे नहीं थे जाकर बोलने लगे कौन सी पार्टी से बैठे तो था। बोले मेरा लगा था वहां दो बच्चे चार लोग बैठे जहाँ पर पतंग निशान आपके सुनते ही वहां पे जो है उनका बड़ा अधिकारी फिर पीछे से भागते हुए क्या हुआ क्या हुआ तो बोले ऐसा पार्सलिटी चल रही है तो पुलिस डिपार्टमेंट ने दिन भर जो है कहीं ना कहीं जो है यहाँ एम सी के सामने भी जब प्रदीप जायसवाल साहब का लड़का आया वो टाइम में उन्होंने वहाँ से लोगों को हका लिया अंदर से सीटें मार के लोगों को डराया जा रहा था तो कल का इलेक्शन जो है तो बहुत मैं समझता हूँ कि एक तरफा पुलिस का रवैया था और मोतीवाड़ा नगर के अंदर मेरे को ज़बरदस्ती जो है तो बाहर भिजाया गया और वो जो वोटर्स थे उनके पास क्या डॉक्यूमेंट थे क्या नहीं तो मैंने फिर मेरा पोलिंग एजेंट जो था उसको बोला मेरे सामने मैंने कम से कम पांच लोगों को जो जबरदस्ती वोट डालने आए थे सिर्फ एक पी एल ओ की चीट लेकर आ गए थे एक लेडीज को मैंने पकड़ा उसकी न सूरत मिल रही थी न शक्ल मिल रही थी बाहर बाहर हाल उन्होंने ये बोला कि आपको रूम से बाहर जाना पड़ेगा ए सी पी साहब देख रहे वहाँ से सी पी साहब देख रहे कलेक्टर साहब देख रहे हैं आपको रूम से बाहर जाना पड़ेगा तो हमको जबरदस्ती करना पड़ेगा लेकिन हमने संयम बरतते हुए हमने ये कहा था कि हमें इलेक्शन करवाना है इलेक्शन हो गया हम चाहते हैं तो कहीं ना कहीं हम इलेक्शन प्रोसेस ही रुकवा देते ये गांधलियां देखकर लेकिन हमको इलेक्शन करवाना था पूरा एविडेंस जमा करके अब हम आपके सामने हैं नहीं इलेक्शन कमीशन ने यह बाबी का ठोस निर्णय घजे ना मी आज अपने संगत तो लोकसभा जनता ने पराभव नहीं के लिए

पोलिसांनाही निर्देश आले होते आणि इलेक्शन कमिशनच्या टीमलाही सांगण्यात आले होते जे काही चाललेलं आहे त्याला चालू द्या आम्ही सांभाळून घेऊ तुम्ही कोणालाही थांबायचं नाही और इलेक्शन कमीशन दोनों काम कर मैं तो आपको क्लियर बताया ना भाई अब मैं आपको एक ये जो लड़का जिसको हमने पकड़े थे हमारे अजहर वीडियो, वो वीडियो, वो वीडियो भी चलवाने लगे हमारा जो बच्चा महिलाओं को पकड़ पकड़ के लाकर एडवोकेट डोलगांवकर के पास दे रहा था मुस्लिम महिलाओं को उसको पकड़ के बाजार का पुलिस स्टेशन में हमने लेके गए पुलिस स्टेशन का काम क्या था ये वो लड़के को पकड़ना उसकी इंक्वायरी करना वो कहां से आ रहा है हम उसको बता रहे हैं कि वो एडवोकेट डोलगांवकर के पास कितनी महिलाओं को रिक्शे में भर भर कर लेकर गया हमने पकड़ के ला के दिए उनको क्या हुआ पुलिस वालों ने है, तो बाद में उसको बोले नहीं जाओ चले जाओ करके सादा सा एक ऐसा नोट भी नहीं किया गया हा? कि हाई मानसा ने या मानसा का पकड़ आनून दिलेले है इंक्वायरी करूं कहीं छोड़ू दिले हमने जो काम पुलिस ने करना चाहिए था वो काम हमने करके दिए पुलिस स्टेशन में ले जाकर हमने हाजिर किए हमारे बच्चों ने ले जाकर दिए पुलिस का काम था कि कम कम से उसको बिठा के उसकी इंक्वायरी करे कि कितनी महिलाओं को उसने लेकर आया है करके जब दोन ग के पास हमने पकड़े तो इस बंदे के पास आठ है तो महिलाओं के अलग अलग है तो वोटिंग इलेक्शन कार्ड मिले जो उसके परिवार के नहीं थे यानी कि मतलब आपको हजार रुपए के अंदर आपको 500 सौ आपको कमीशन मिल रहा होगा कि महिला को हम हजार देंगे तेरे को सौ रुपए देंगे लाज इतने जनों को एक सेकंड में बोलो मैं कैसा प्रश्न विचार दे तो भी अडचणीचे सगळे बोलण्याची ताकद आहे माझ्याकडे एक एक तुमच्या पत्रकार बिरादरीचा माझ्या कोणी कार्यकर्ता विचारत नाही आहे तुमच्या पत्रकारिताच्या बिरादरीच्या एनडीटीव्हीचा पत्रकार विचारत आहे मी तुम्हाला ही संधी देणार मी घाबरणारा माणूस नाही आहे तुम्ही अतुल सावेशी बोलत नाही आहे इतिहास जरील आहे पत्रकारिता मी पण केलेली आहे असं अनेकदा घडतं काई काई है। मी काय म्हटलेलं आहे की काही अपेक्षा नाही आहे मी इलेक्शन कमिशन कडून काही अपेक्षा नाही आहे पोलिसांकडून काही अपेक्षा नाही आहे मी आपल्याला फक्त सत्य जे घडलेलं आहे ते तुम्हाला दाखवत आहे याच्यापेक्षा काय असायला पाहिजे एक माणूस पैसे वाटत आहे दलित वस्त्यांमध्ये त्याचा व्हिडिओ आहे पैसे आणलेला तो माणूस आता आंबेडकर नगरच्या सगळ्या सीसीटीव्ही काढा ना इलेक्शन कमिशन आणि पोलिसांनी अपेक्षा काही नाही आहे मी फक्त सत्य दाखवत आहे बोला दादा लोकसभेला असं म्हणाले एक सेकंड मुख्यमंत्र्यांनी हेलिकॉप्टर वरून पैसे पाठवले असं म्हणाले पाठवले नाही त्यांनी स्वतः आणले होते मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे साहेब लोक लोकसभेच्या वेळी स्वतः हेलिकॉप्टर मध्ये पैसे आणले होते आणि ते पैसे लोकांमध्ये पोहोचवण्याच्या काम जे आहे पोलिसांच्या गाड्यामध्ये करण्यात आले होते तर असा प्रकार विधानसभेला असं तुम्हाला वाटत का मी आजही कुणाकडे काहीही अपेक्षा ठेवत नाही आजही इतकं सत्य असून सुद्धा कारण माझा विश्वास जे आहे ते संपलेला आहे जे जे एजन्सी आहे हे इलेक्शन कमिशन हे सगळं कुणाच्या इशार्यावर काम करत ते काय मोदी साहेबांच्या पक्षाचा विरोधात जाणार का आणि करत असेल तर मलाच काही सांगण्याची आवश्यकता नाही मी माझ्या सोशल मीडियावर टाकलेला आहे इलेक्शन कमिशनने स्वतःहून दखल घ्या ना त्याच्या बाबतीत आणि घ्या प्रेस कॉन्फरन्स आणि सांगा इमिहाजी खोटं बोलत आहे कमीत कमी हे तर सांगा ना

कमीत कमी कमीत कमी मी जे आरोप आज केलेले आहे मी इलेक्शन कमिशनच्या अकाउंटेबिलिटी वर प्रश्नचिन्ह उपस्थित केलेला आहे मी पोलिसांच्या अकाउंटेबिलिटी वर प्रश्नचिन्ह उपस्थित केलेला आहे आता यांना असं वाटत आहे की हे सगळं खोट आहे तर कमीत कमी त्यांनी स्टेटमेंट द्यावा त्यांनी माझ्यासारखी पत्रकार परिषद घ्यावं आणि त्यांनी सांगावे की हे सगळं खोटं आहे का ते मग मी त्याच्यानंतर विचार करेल की मला कोणता पाऊल उचलायचं आहे तुम्ही बसणार असेल तर मी प्रमाणिकपणे सांगतो की भारतीय जनता पार्टीचा हरामचा पैसा तुमच्या पर्यंत पण आलेला आहे मतांचं काय मग काय या इलेक्शन मध्ये जिथे जिथे आम्ही गेलो तर काही तर त्यांचे वीस पंचवीस तीस चाळीस लोक यायचे आणि जय श्रीराम आणि भगवान जय श्रीराम याचा काय सन्मान तुमच्या हे सुरू करत होते तुम्ही तुमच्या हे जे तुम्ही पैसा वाटप करून हे लोकशाहीला कमजोर करण्यासाठी जिथे जिथे आम्ही तुम्हाला रेड हँडेड पकडलं तर त्यावेळी डायरेक्ट तुम्ही जय श्रीरामच्या घोषणा देऊ लागले याच्यामध्ये भगवानना कशाला आणलं तुम्ही कशा प्रकारे असा तुमचा एकच उद्देश होता ना की कशा प्रकारे आपल्याला ध्रुवीकरण करायचं आहे कम्युनल आपण कसा बोनराइज करता येईल हे की नाही मी उमेदवार होतो मला थांबवलेल्या आहे नासेर सिद्दीकीला मी तुम्हाला सांगतो की जो पर्यंत इलेक्शन सुरू आहे सहा वाजता ऑफिशियल टाइम आहे पण सहा वाजेच्या नंतर ही इलेक्शन सुरू आहे तर कॅन्डिडेटला अधिकार आहे की आज जाण्याचा कोणत्या अधिकाऱ्याने थांबवले आणि जसा हे लोक करत होते तर आमचेही काही लोक तीन वाजेच्या नंतर त्यांनाही किती पैसे देण्यात आले होते इलेक्शन डिस्टर्ब करायला हेही याच्यावर खूप इच्छा होती मला महिलांना मारण्याची इच्छा नाही होती हा? मी इतकं नाही आ आहे आ ना मारत नाही आहे मी महिलांवर मी कार्य करणार पण तुमचे जे कार्यकर्ता जे होते ना गुंड हो होता मला इच्छा होती की त्यांचा थोबाडा फोडायचं पण मला निवडणूक लढायची होती तर अतुन साधे माझ्यासोबत बसा तुम्ही माझ्यासोबत आपण दोघं बसू आणि जॉईंट प्रेस कॉन्फरन्स घेऊन याचं उत्तर तुम्ही द्या ही वेगळी गोष्ट आहे ना मी काय आरोप करतो त्याच्या बाबतीत बोला ना तुम्ही घाबरलेले होते पैसा कुठून आला अतुल साने साहेब तुम्ही विकत घेतलेली आहे तुमच्या एच्या मार्फत तेच पैसे तुम्ही परत लोकांना देत आहे ना हे पैसे आले कुठे हे जे वाटणारे लोक आहेत जालिंदर शेंडगे आपल्या दलित समाजाला कशा विकून आपल्या स्वतःच्या बनलो कशा करत उभा करत आहे

ये शकीला पठान जैसे लोग जो है ये भीड़ से आके कितना पैसा मांग रही थी ये बैठने के लिए तो आप तो सर आप लोगों को उसको मैं मैं क्या पैसे पैसे हराम के दूंगा ऐसे तो आप आप मैं। मैं, आपको इलेक्शन के दिन आप उनके रिश्तेदार लग रहे हैं आपको इलेक्शन के दिन पता चलेगा सुनिए सुनिए आपके जैसे पत्रकारों को भी मैं अच्छी तरीके से हैंडल करता हूँ आप मुझे मालूम है आपको शकीला पठान को आपने वोट दिए अगर होंगे तो आपको तेईस तारीख के दिन समझ में आएगा ये महिला कितने लाख लोग वोट लेती है या सिर्फ इसको हराने के लिए खड़ा किया गया था और आप जैसे जो पत्रकार है ना साहब मुझे मालूम है मुझे सिखाइए मत मेरा मुंह खोलने मत लगाइए कि आप लोग डॉक्टर गफ्फार कादरी से कितना पैसा लेकर बैठे हुए थे समझ रहे बकवास बंद करिए बकवास बन करिए आप जैसे आप जैसे यूट्यूबर्स को मेरे को मालूम है कि आप कितियों में दिखते हैं करके चलिए रखिए बैठिए तो कहा मीडिया की, मैं की, मैं की मैं रह चुका हूँ मैं इज्जत करता हूँ लेकिन तुम्हारे जैसे दलालों को तो मैं खड़े आप सड़े भरी सड़क के ऊपर मेरा उसको भाई बजा के फिम चलिए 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 बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी लोगों का आप लोगों का सभी लोगों का धन्यवाद मैं उम्मीद करता हूँ को जिंदा रखने के लिए आप लोग भी हमारा साथ देंगे